पे एंजॉय चल रहा है, घूम रहे हैं और ये पानी पी रही है। और ये देखिए कितने सुंदर फ्लावर्स हैं, अलग अलग कलर की है, रेड वाइट पर्पल पिंक। हाँ पिरामिड सा बना है। यहाँ पे मैंने रील भी बनाई है और मेरी रील जो है मेरे इंस्टाग्राम पे मिलेगी। और इंस्टाग्राम की आईडी आई थिंक मेरी सब मेंशन है ना, मेरे चैनल पे भी और फेसबुक पेज पे निहारिका डिसोजा नाम से है। तो आप लोग मेरी रील वहाँ पे देखना जाके। इनकी है मनीषा मिस वर्ल्ड नाम से इंस्टाग्राम आईडी। तो हम लोगों की वहीं पे रील मिलेगी आपको यहाँ की। तो अभी हम लोग एंजॉय कर ही रहे हैं और वीडियो बनाते रहेंगे जहाँ तक पहुँचेंगे।